पकड़ो ना यार, सोने की चैन मेरी। अरे यार निकल गया वो तो। अब क्या करेंगे? अब क्या करेंगे यार, तुम भी ध्यान नहीं दे सकती ना। लेकिन अब तुम्हारी बहन को क्या देंगे? मेरे ख्याल से वो चैन मेरी बहन की किस्मत में थी नहीं। मुझे लगता है मैंने तुम्हें मना किया ना चैन के लिए, इसलिए ऊपर वाले ने वो चैन ही चोरी करवा दी। कोई बात नहीं, तुम बैठो, अब घर चल के देखते हैं। पापा परेशान क्यों है? और पैसे आ गए ना? तू बोल क्यों नहीं रहा कुछ? अब मैं क्या बोलूं? तूने जो पापा को चैन दी थी वो नकली थी, नकली? और हम गए थे सुनार के पास उसे बेचने, पर सुनार ने हमें बहुत मारा और वो चेन भी फेंक दी। तो तीनों एक साथ मिल गए। मुझे नहीं पता थी इस लड़की के साथ साथ इसका भाई और बाप भी चोर है। यार हम पापा का इलाज कैसे कराएंगे अब? क्या चोरी इसलिए करी है क्योंकि इसे अपने बाप का इलाज कराना है कैंसर का? यार इसका मतलब लड़की गलत नहीं है, बस उसका तरीका गलत है। चैन तो मैं बाद में भी दे दूंगा अपनी बहन को, लेकिन इसका इलाज ज़्यादा ज़रूरी है। काम करता हूँ, असली चैन ही दे देता हूँ इसे। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, कपिल अपनी बहन को नकली चैन क्यों देगा? यही बात तो मुझे भी समझ नहीं आ रही है। मैंने उसे कोई नकली चैन नहीं दी। कपिल आप? नकली चैन तो मैंने तेरे को दी थी, क्योंकि मैंने तेरी सारी बात सुन ली थी जो तू अपने भाई को बोल रही थी। ये देखो शालिनी, गुड़िया के लिए कितनी अच्छी चैन बनवाई है, पूरे 2 लाख रुपए की है। 2 लाख? सुनो ना, मेरा भी बहुत मन है ये चैन पहनने का, मुझे भी दिलवा दो ना एक। अरे शालिनी, तुम भी ऐसे टाइम पे बोल रही हो? तुम्हें पता है गुड़िया की शादी के कितने खर्चे हैं? तुम एक काम करो, पूरे 6 महीने बाद जब पीएफ के पैसे आएंगे ना, तुम्हें चैन बनवाऊंगा, वो भी 28 तोले की। तुम एक काम करो, तुम अभी इसे पहन लो, क्योंकि गुड़िया की शादी तो परसों है। तो जब तक तुम्हारा मन भी हो जाएगा और बाद में गुड़िया को दे दूंगा, उसका काम भी हो जाएगा। ठीक है, तो मैं तुम्हें पहना देता हूँ। एक मिनट यार, फोन आ रहा है। अरे तो सुनार का फोन है, शायद बुला रहा है। 1 मिनट रुको। हेलो रुद्राक्ष, पापा को बोल कि जल्दी से आ जाएं। हाँ मैं एड्रेस भेज रही हूँ व्हाट्सएप पे। अरे यार, इनका भी ना दरवाजा भी खराब होना था, पता नहीं कहाँ कबाड़ में से निकाल दिया। ये किससे बात कर रही है? हाँ मैं उनको सोने की चैन दूंगी और वो उनको लेकर भागना है। का मतलब इसीलिए चैन मांग रही है, जिससे कि चैन बेचकर मौज मार ले पूरा परिवार। ओहो, मैं तो इससे इतना प्यार करता हूँ और ये मेरे को इस्तेमाल कर रही है, मेरे को ही धोखा दे रही है, जबकि पता है कि बहन की शादी है। क्योंकि इससे पैसे निकलवाना बहुत मुश्किल है। चल ठीक है, एक काम करता हूँ, इसे सबक सिखाता हूँ। सैंपल वाली चैन कहाँ है? ये रही असली चैन। असली चैन को तो रखता हूँ जेब में और जाके सैंपल वाली चैन पहनाता हूँ, और जब पता लगेगी ना कि नकली चैन चोरी करी है, सारी अकल ठिकाने आ जाएगी। वो क्या था ना, पेमेंट बिल रह गया था तो उसके लिए बुलाया था। चलो मैं तुम्हें चैन पहना देता हूँ, ठीक है? दिखाना। वाह, बहुत अच्छी लग रही है। चले? चलो। लेकिन यहाँ पर आने के बाद जब मुझे सच्चाई पता चली कि तुम्हें पैसों की क्यों ज़रूरत थी और तुमने क्यों वो चैन चुराई, तो मेरा डिसीज़न चेंज हो गया। तो इसलिए अब ये जो असली चैन है, ये मेरी बहन के लिए नहीं, अब इसे तुम रखो। नहीं कपिल, अब मुझे ये चैन नहीं चाहिए, क्योंकि हम भाई बहन मिलकर अपने पापा का इलाज कैसे ना कैसे करके करवा लेंगे। तुम अपनी बहन की शादी करवाओ जाकर। अरे तुम इसे रख लो, इलाज ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहन की शादी तो दोबारा हो जाएगी, लेकिन अगर तुम्हारे पिताजी को कुछ हो गया तो मैं अपने आप को माफ़ नहीं करूँगा। इसलिए प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, इस चैन को तुम रखो।
थैंक यू सो मच कपिल, आप बहुत अच्छे हो। कोई नहीं, बाकी कोई ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, ठीक है?